राज्य बाहर कंपनी प्रीति महंगा पड़ुछि लोकंकु। गजपति जिले में गणतंत्र चली कि नहीं ता संदेह सृष्टि करुछि जनतांकु। बीजेडी सरकार जहाँ करिथिला तो करिथिला, वर्तमान नुआ बीजेपी सरकार मध्य कुंभकर्ण निद्रा रे सोईथिबा भली मने हेउछि। यार उदाहरण स्वरूप गजपति जिला गुम्मा ब्लॉक रु देखिबाकू मिलिथिबा एक पानीय जल प्रकल्पर निर्माण कार्य स्पष्ट अनुमेय। गजपति जिलार गुम्मा ब्लॉक 16टी और रायगढ़ ब्लॉक 21टी ग्राम पंचायत रे पाइप जोगे स्वच्छ पानीय जल जोगाण पाई निर्माण होउथुबा एक प्रकल्प अवधि सरीबा परे मध्य शेष हेनी। प्रकल्प निर्माण स्थान रे ना लेबर अछंती ना काम चली। तेबे 9/6/2023 तारीख रे 2 वर्ष मध्य निर्माण शेष हेबा जेउथि पाई 328.54 कोटी टंका रे चुक्ति होइथिला। एहा सह 5 वर्ष परिचालना व रक्षणाबेक्षण पाई 50.62 कोटी टंका रे चुक्ति होइथिला। एही प्रकल्प निर्माण तेलंगाना राज्यर हैदराबाद स्थित मेगा इंजीनियरिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड नामक घरेई कंपनी नेछि। किंतु कंपनी चंचकता करी पेटी कॉन्ट्रैक्टर सब कॉन्ट्रैक्टर को प्रकल्प को खंड खंड करी निर्माण पाई बांटिछि, जहा फल रे 2 वर्ष रे शेष हेबा काम 10% मध्य अग्रगति करि नाही। तेबे निजे निर्माण कार्य पाई राज्य सरकार सह चुक्ति करी कहा प्रच्छद पट्टरे वो कहा बलरे बलियान होई उक्त कंपनी लोकंक हित पाई लोकंक कर टंकारे गणमाध्यम को नाली आखि देखाउछि ताहा विराट बड़ प्रश्न सृष्टि करुछि। अनुसंधान जना पड़िला चुक्ति समय रे बीजेडी सरकार राज्य रे थिला आ वर्तमान बीजेपी सरकार राज्य रे अछि। तेबे बीजेडी सरकार समय रे राज्य सरकार विभिन्न विभाग समीक्षा करुथुले, वर्तमान राज्यर नुआ सरकार रे उभय केंद्र और राज्य सरकार समीक्षा करुछंती। तथापि कच्छप गति रे चलीछि एही प्रकल्पर निर्माण। ना चुक्ति समय रे बीजेडी पचारिछि ना निर्माण शेष अवधि परे बीजेपी पचारुछि एही कंपनी को। प्रकल्प निकट को खबर संग्रह पाई गले सांबादिकंक वीडियो सेठारे थिबा कंपनी रो हाथ गणति कर्मचारी उठाउथुबा बेले उक्त कंपनी रो एही निर्माणाधीन प्रकल्पर परिचालक जामी सुनील कुमार जिल्लापाल जानिछंती बोली उत्तर देइछंती। सेपटे कलंकी होइथिबा लुहा छड़ उई धरिथिबा प्लाईवुड रे निर्माण चलीछि प्रकल्प। निम्न मानर व मंतर गति रे चलीथिबा एही प्रकल्पर भाग्य भगवान भरोसा रे चलीछि। तेबे एही प्रकल्प विषय रे जिला ग्रामीण जल जोगाण व परिमल विभागर कार्यनिर्वाही जंत्री ततप्ता बेहेरा को पचारिबार से निर्माण कार्यर मंथरता को स्वीकार करने सह 15 दिन को थरे समीक्षा हेबो एवं भल सामग्री रे निर्माण कार्य हेबो। जदि निर्माण पाई 1 वर्षर अधिक समय दिया जाए सही अवधि मध्य निर्माण शेष न हेले फाइन सह सरकारी नियम अनुसार कार्यानुष्ठान हेबो बोली कहिसंती। सेपटे एही प्रकल्प काम रे नियोजित 4 चकिया रे सरकारी काम रे नियोजित जान बोली राज्य सरकार को लोगो थिबा सूचना फलक लगाई लोकंक मध्य रे विभ्रांत सृष्टि करा जाउथबा अभियोग मध्य होइछि। तबे देखिबा को बाकी रहिला एते प्रिया प्रीति पोषण करुथबा सरकार व प्रशासन उक्त घरे कंपनी विरोध रे की कार्यानुष्ठान ग्रहण करुछंती वो एही प्रकल्प लोकंक हितरे केबे कार्यक्षम हेउछि। ब्यूरो रिपोर्ट लक्ष्य मीडिया। आमर मेगा इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड सहित आमर गुम्मार 16टा जीपी जमती कहले आपण आ 21टा रायगढ़ जीपी सहित गोटे एग्रीमेंट होता 2023 मसीहा जून रु तार पीरियड था 2 वर्ष कंप्लीट होगापी माने 2 वर्ष हो गला आज देखिले किंतु तार काम प्रोग्रेस टी स्लो अच्छी। आम सेंट्रल टीम प्लस ओडिशा गवर्नमेंट भी आसछंती कलेक्टर भी सहित आम मिसिकी डिस्कस करूँ तार रिव्यू आम करूँ
तार प्रोग्रेस जनरली गुमार से 15% अच्छी आपन जमी कहले रायगड़ा 10 to 12% अच्छी तार बेसिक है जेहेतु तार आमर लैंड एलिएनेशन है कि ट्रांसफर है प्लस तार आमर पाइपलाइन की डिटेल जहाँ वाटर ट्रीटमेंट प्लांट और डिटेल IBPS CWRM ये सब आगे लेइंग जो प्रोसेस अच्छी से फास्ट तार ऑब्जर्वेशन डिजाइन ड्राइंग करी जेहेतु EPC कॉन्ट्रैक्टर सबमिट करे सेटा ऑब्जर्वेशन आसला पर वेटेड करे को कंपनी माने IIT सहित कि NIT सहित तो इट टेक्स सम टाइम ता जो किसी डिले होती किंतु बहुत कंपोनेंट आमर जो आगे अप्रूवाल भी हो जाए तार भी प्रोग्रेस बहुत स्लो अच्छी आम देखिलु जनरली लेस मैन पावर एंगेजमेंट होती आम कंटिन्यूअसली डायरेक्शन दौचु जे आम वर्षे एक्सटेंशन से अप्लाई कर वर्षे एक्सटेंशन दबू किंतु से भितर आम प्रति 15 दिन में प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग करूँ कलेक्टर सार भी मत से भितर आज मीटिंग होता आम प्रति 15 दिन में साइट जाकि रिव्यू करूँ 15 दिन मान प्रति मंथली तार प्रोग्रेस केते अच्छी तो जहाँद्वारा आम प्रति वर्ष से जो कमिटमेंट कर वर्ष भितर से सार WTP आ रायगड़ा ब्लॉक आज गुमार सेटा सरीबो जमती आम से देखिए WTP जाइली मुझे जहाँ देखिली रड जो से रखी से आमर से बहुत दिन स्टॉक हो जाए बाहर मॉइस्चर जो रस्टिंग भी आमर वापकस थर्ड पार्टी को मुझे से आगे सब से टेस्ट करेंगे आउ से बिफोर एग्जीक्यूशन दैट शुड बी रस्ट ऑफ केमिकल जो सॉल्यूशन है यूज करके करेंगे फर्दर टेस्टिंग करी रिपोर्ट देला पर ही यूज करने को चांस देव ना डिस्कार्ड कर एक्चुअली एग्रीमेंट आमर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओडिशा सहित मेगा इंजीनियरिंग सहित होती किंतु आम जहाँ देखुचु से सबलेटिंग करके पाइपलाइन हो कि ESR की WTP काम किसी सब कंट्राक्टर को दिखती से क्वालिटी इश्यू अच्छी आम जहाँ कंप्लेन पाइचु सेटा को आम वापकस थ्रू वेरीफाई करूँ आम NDT टेस्ट करूँ नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट सब RCC वर्क से आसला आम इनश्योर करूँ से काम क्वालिटी फर्दर डिग्रेड न हो ब्लैकलिस्टेड इज द पॉइंट ऑफ गवर्नमेंट वी विल फर्दर गिव ए डायरेक्शन और इंस्ट्रक्शंस द व्हाटएवर वर्क्स बीइंग कंप्लीटेड आम गवर्नमेंट को पठेबू सबमिट करूँ ब्लैकलिस्टिंग इज ए प्रोसेस द गवर्नमेंट विल टेक दैट बट क्वालिटी की टाइमलाइन रे किसी डेविएशन है आम एटा को पेनाल्टी करें पेनाल्टी दे पारू कि आम वर्क को आम फर्दर रिव्यू करूँ पेनाल्टी केते हो पार इम्पोज करके ये